दोस्तों ये लड़का हर दिन कमाल कमाल की पेंटिंग इतनी रियलिस्टिक से बनाकर तैयार कर देता है जिसे देखकर इसके सारे दोस्त हैरान रह जाते हैं। लेकिन दोस्तों आज इसकी गर्लफ्रेंड इस रास्ते से गुजरने वाली होता है और ये लड़का इसी चीज का फायदा उठाकर जल्दी जल्दी से रोड के बीच में अपने स्किल्स का प्रयोग करते हुए जले हुए लकड़ी को लेकर अपने गर्लफ्रेंड को डालने के लिए कुछ ही देर में रोड के बीच में एक रियलिस्टिक घड़े को बनाकर तैयार कर देता है। उसके बाद ये लड़का जल्दी जाकर झाड़ी छुप जाता है और गर्लफ्रेंड का आने का वेट करता है। थोड़ी देर वेट करने के बाद जैसे ही उसका गर्लफ्रेंड आ रही होती है, आगे उसके साथ जो हुआ उसे देखने से पहले अगर आप इंडियन आर्मी की रिस्पेक्ट करते हो तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना। लास्ट में इसका गर्लफ्रेंड गाड़ी साइड से निकल लेती है।